तुम क्या कर रहा है जी साइकिल के पास? हवा निकाल दिया? ओहो हो, हवा निकाल दिया। तुम देखो अब दिमाग लगा रहा है। तुम क्या कर रहा है जी? अच्छा तुम मुंह धो रहा है। ठीक है धो लो। और तुम जी? तुम भी मुंह धो रहा है? अच्छा इतना छोटा था तुमसे? बड़ा वाला नहीं धोता है? अच्छा अब बोले तो तुम बड़ा वाला तोड़ रहा है ऐसा? ठीक है, हाँ इतना मोटा। ओहो। हाँ तुम जी? अच्छा तुम देख रहा है। हाँ तुम बताओ मोटू। अच्छा नुक गया? ऐसा बात है, नुकता है? हाँ जाओ उसको निकालो तो क्या कर रहा है नुक